ये एक फौरी पैगाम है। बलाक्सिया वायरस, जिसे के 17PXVI कहा जाता है, पूरे मुल्क में तबाही मचा रहा है, जिससे बहुत ज्यादा अफरा-तफरी फैली हुई है। हमारी पूरी कोशिशों के बावजूद वायरस बेकाबू होकर फैल गया है। एक हफ्ता कबल ये वायरस बंदरगाहों और एयरपोर्ट के रास्ते कराची शहर में दाखिल हुआ था। उसके बाद से वायरस ने बड़े पैमाने पर नुकसान पहुंचाया है। ज्यादातर केस बड़े शहरों में मौजूद हैं। केस की तखमीना तादाद 110 मिलियन है और 70 मिलियन लोग या तो मर चुके हैं या लापता हैं। फौज खत्म हो चुकी है और सप्लाई खत्म हो रही है। हुकूमत किसी भी वक्त गिर जाएगी। हमारे सदर और वजीर आजम मर चुके हैं। उस तरह जगह पर सख्त इक़दामात होंगे। जो भी शख्स अपना घर छोड़ता है या इलामात के साथ इसे साइट पर गोली मार दी जाएगी। केस रिपोर्टिंग वेबसाइट काम करना बंद कर देगी। तमाम कारोबारी और अवामी सहूलियात या तो बंद हैं या लावारिस हैं। उसके अलावा पाकिस्तान हुकूमत पंजाब और सिंध के सूबों को छोड़ने का फैसला कर चुकी है, क्योंकि उनमें ज्यादातर मकामात होते हैं। पाकिस्तान हुकूमत ने मशरिक में अपना दायरा अख्तियार तर्क कर दिया है। ये सख्त मालूम हो सकता है, लेकिन ये इक़दामात हमारी कौम की बका की हिफाजत और इसे तोड़ेंगे। अगर आप मुंदरजा झेल शहरों में रहते हैं, कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, पेशावर, कोयटा, मुल्तान, ग्वादर और हैदराबाद, आपको फौरी तौर पर वहां से निकलना होगा, क्योंकि उन शहरों में मुकम्मल स्वीप किया जाएगा। इलामात और नकल व हरकत की निगरानी की जाएगी। फौज अब भी राशन फराहम करेगी, लेकिन तहफ़्ज़ के लिए हुकूमत पर भरोसा न करें। ज्यादातर बुनियादी ढांचा तबाह हो चुका है और शहर मुकम्मल तौर पर तबाही का शिकार हैं। वायरस से मुतासरा शख्स की शनाख्त करने के लिए उनमें दर्ज झेल इलामात होनी चाहिए: पसीना आना, सर दर्द, बुखार, पट्टों की थकावट, खून की धार, आँखें, इंतहाई प्यास, पुरतशद्दुद राया और धुंधली तकरीर। स्वीडन से तेजी से मुतअद्दिद किस्म के साथ उस इलामात को बढ़ाता है। मुतग़य्यरात ने अभी तक तहकीक नहीं की है। अगर आपके किसी को मालूम है कि ये इलामात हैं तो इसे फौरन मार दें। ऐसा करने में नाकामी का नतीजा आप और आपके प्यारों के लिए दाश्त का बाउस बनेगा। पाकिस्तान हुकूमत अब बाकी तमाम शहरियों को अमदाद फराहम करने का रास्ता तलाश कर रही है। बराह करम देखते रहिए। This message was transmitted by the now collapsed United States government in the new name of United States Provisional Government. We, with the surviving members of the government, as well as the military, are broadcasting this in a bunker from an undisclosed location. From now on, you will get messages via radio or television to remind you of new updates regarding the K-17, the XVI pandemic, as well as civil danger warnings. Right now, there were reports of a new variant located in Sweden, which has been reported yesterday by the European Center for Disease Prevention and Control. Recently, the variant has been alarmingly more dangerous than the original virus. As of now, the CDC and the CDC has been finding out the new symptoms. However, this may take time. For now, you will only have the support of the people that you know near you. There are no sufficient government to support you. Messages like these are being transmitted all across the former country. We are hoping a recovery from this pandemic, but it will take years, or perhaps even decades. Society globally has collapsed. However, this will be temporary. When the day of normality arrives, we will revive the now defunct United States and rebuild society, group by group, and soon go back to normal. Please keep tuned for national messages like these. However, this may take several days to a few weeks. Please stay vigilant.